हेलो एवरीवन, वेलकम टू study.com। तो आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर विंड, स्टॉर्म एंड साइक्लोन्स। इट इज़ अ चैप्टर 8 ऑफ क्लास 7th। तो यू मस्ट थिंकिंग दैट व्हाई आई एम यूजिंग द डूडल in album, so I did not find a better way, so I chose it only। तो सबसे पहले हमारे चैप्टर के नेम में फर्स्ट टॉपिक है साइक्लोन, विंड। तो हम इसी से स्टार्ट करते हैं। अब विंड होता क्या है? मूविंग एयर इज कॉल्ड एज विंड। जो हवा सरसर बहती है उसको हम कहते हैं विंड। जब हम कहते हैं कि हवा बहुत तेज़ बह रही है, इसका मतलब होता है कि विंड की जो स्पीड है वो बहुत हाई है। ओके, सो अब नेक्स्ट हम देखेंगे एयर एक्सर्ट्स प्रेशर। सो द टॉपिक इज एयर एक्सर्ट्स प्रेशर। तो एयर एक्सर्ट्स प्रेशर के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं बलून का। किसका? बलून का। एक सेकेंड। तो एग्जाम्पल लेते हैं बलून का। तो एक बलून जब इतना सा होता है और जब हम इसको इन्फेल करते हैं, इसमें हवा भरते हैं, इसको ब्लो अप करते हैं, तो ये धीरे धीरे अपनी एक शेप में आ जाता है और बड़ा होने लग जाता है। अब जैसे जो हार्ट शेप बलून्स होते हैं वो धीरे धीरे जब हम उनमें हवा भरते जाते हैं तो वो अपनी धीरे धीरे एक शेप में आ जाते हैं और बड़े होते जाते हैं। अब ऐसा क्यों होता है? वो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि एयर एक्सर्ट्स प्रेशर। ठीक है, एयर एक्सर्ट्स प्रेशर वो इसीलिए होता है क्योंकि एयर जो हवा है वो प्रेशर देती जाती है और उसको एक प्रॉपर शेप में ले आती है। जिस भी शेप से वो बना हुआ होता है वो पहले से ही होता है, मैन्युफैक्चर्ड होता है ऐसा। अब वी मस्ट नाउ, तो अब आपके उसमें एक लाइन है आपकी बुक में, increased wind speed is indeed accompanied by a reduced air pressure। तो इस लाइन का मतलब क्या होता है कि जब किसी जगह में जो एयर का प्रेशर है वो रिड्यूस हो जाता है तो विंड की जो स्पीड है वो तेज़ हो जाती है। ठीक है, तो लेटेस्ट टेल इट इन इंग्लिश। As the pressure of an area reduces, wind speed increases and vice versa. Higher the pressure difference, higher the speed of wind. Thus, the two major concepts are high speed winds are accompanied by reduced air pressure। मतलब हाई स्पीड की जो विंड होती है वो जब एयर का जो प्रेशर होता है वो रिड्यूस हो जाता है तब बनती है। ठीक है, नेक्स्ट इज, अब एक एरिया में मतलब एयर मूव्स फ्रॉम हायर प्रेशर टू लो प्रेशर। ठीक है, सो एयर मूव्स फ्रॉम हाई टू लो प्रेशर। व्हाट? हाई टू लो। ठीक है, हाई टू लो, एयर मूव्स फ्रॉम हाई टू लो प्रेशर। नेक्स्ट इज okay, so now the next topic is difference between cold air and hot air। अब the difference is the hot air is lighter than the cold air। तो अब इसका एक एग्जाम्पल है evaporation। नाउ आई विल मेक यू अंडरस्टैंड व्हाई इट इज़ सो। अब हमने देखा होगा कि जो पानी होता है, तो ये कंटेनर ए है और एक कंटेनर बी है। तो कंटेनर ए में कोल्ड वाटर है और कंटेनर बी में
हॉट वाटर है। अब हम सभी जानते हैं कि जो वाटर हॉट है वो जल्दी जाकर पहुंचता है, लाइक सन रेज, सन से ज़्यादा हीट अप होता है और इवेपोरेशन होता है, वाटर वेपर में चेंज होता है। लेकिन हमने ऐसा कभी कोल्ड वाटर में नहीं पढ़ा है ना। हमने हमेशा यही पढ़ा है कि हॉट वाटर वाटर वेपर्स में चेंज हो जाता है ना। तो वो ऐसा इसीलिए होता है कि जो हॉट एयर होती है वो लाइट होती है और वो जल्दी पहुंच जाती है क्लाउड्स में, और फिर कोल्ड में चेंज हो जाती है और दैट कॉजेज रेन। लेकिन कोल्ड में क्या होता है, अब कोल्ड एयर इज, अगर ये लाइटर है तो ये हैवियर होगी, तो जब कोल्ड एयर हेवियर है उसको जाने में टाइम लगेगा। या फिर हम ऐसा भी कह सकते हैं कि वो पहले हॉट होगी फिर जाएगी, तो फिर ही ऊपर तक लाइक ट्रोपोस्फेयर में जा सकती है। सो दिस इज द थिंग दैट द हॉटर एयर इज लाइटर देन द cold air. Next is wind currents are generated due to uneven heating on the earth. ओके, तो अब आपके विंड करंट्स हैं। ओके, सो अब आपका जो ये वाला विंड करंट्स टॉपिक है वो हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। टिल देन बाय एंड लर्न द till the topic which I taught. Okay, bye everyone.